got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. तो भाई इधर है हेलीपैड कठवा होटल तुलसी के सामने, ये देखो। तो यहाँ पे आने वाले हैं फंक्शन में, मैरिज में दूल्हे राजा जो आएंगे हेलीकॉप्टर में। और अभी हेलीपैड का ये हाल है, देख लो। बाद में तो क्या होगा क्या नहीं हो तो पता नहीं। और इधर भीड़ भी देख लो। और हम हैं इधर स्पेशल इनवाइटेड। तो अभी आप सब लोग देख लो क्या हाल है क्या नहीं। ये हेलीपैड है और इधर सब कैमरा ट्राइपॉड लेके बैठे हैं। To her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. भाई ऐसे ही 3 चक्कर इसने लगा लिए। निजाम भाई बोल रहे इसका कुछ रूल्स है, अभी अपने को तो पता नहीं है। तो ये देख लो, ऐसे गोल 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 3 चक्कर काटा इसने। ये भी लास्ट तीसरा है। तो ऊपर से लेगा ना भाई। अब फाइनल शायद लैंड हो जाएगा, ऐसा कुछ लग रहा है। अब कितनी मिट्टी देखो, अभी कितनी मिट्टी आने वाली है। मैं देखो पूरा रेडी होकर आया हूँ, और इधर हेलीकॉप्टर और इधर निजाम भाई ये फाइनली लैंड हो चुका है इधर, बिल्कुल आराम से और बिल्कुल आसानी से। ज़्यादा मिट्टी नहीं उड़ी, इधर से मिट्टी उड़ी थी क्योंकि इधर ज़्यादा पानी नहीं डाला था, और उस साइड सब कुछ खत्म कर दिया था पानी डाल डाल के। और इधर सब उतरने वाले हैं अभी। नहीं, अब तो उतर गए तो कुछ दिक्कत नहीं है ना भाई। अरे वो फैन है ना, वो भाई है ना भाई, वो मोटा काटा વધારે છે પંચર થઈ જાય લા। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। तो ये भाई देख लो, ऐसा बता रहा है कि इसका पंचर हो जाएगा। टायर पे कुछ ऐसा लग रहा है पंचर जैसा। और खड़े हैं ऐसा है। विष्णु, और ये जो फायर स्टेशन सब बोतल दिख रही है सब गिर गई थी। ये देखो गेट खोल दिया तो कितने सारे बच्चे अंदर आ गए। ये देखो, ये देखो निजाम भाई अपने देखो, ये देखो निजाम भाई, ये देखो। ये देखो हेलीकॉप्टर के लिए कितने पागल हो रहे हैं सब। देखो इधर ये देखो। ये देखो भाई, अभी वो जो इधर टेम्पो दिख रहा है ना, उसमें से हेलीकॉप्टर में अपना पेट्रोल डीजल जो होता है वो फ्यूल अप हो रहा है। पब्लिक देखो, पब्लिक। और इसमें है दूल्हे राजा, पीछे फॉर्च्यूनर है, क्रेटा है, फिर ओरा है, फिर वो टियागो है मेरे ख्याल से। और सब देखो अभी चाबी के लिए। Show me